I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had it. Build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Thank you.
yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. तो हेलो गाइस, स्ट्रीम पे सभी को स्वागत है गाइस। तो हम यहाँ पे आज कास्ट करने वाले डेमेंशन कप सीजन 2 के दूसरी मतलब सेकंड डे बोल सकते हैं गाइस। पहला दिन ऑलरेडी यहाँ पे ख़त्म हो चुका, एक ग्रुप ए ग्रुप बी और आज है ग्रुप सी गाइस। तो गाइस लेट्स गो यार, सभी के लिए मतलब एक अच्छी दिन होगी आज भी भाई। देखते हैं भाई कौन सी टीम यहाँ पे क्वालिफाई करने वाली है। 51 बंदे यहाँ पे ऑलरेडी आ चुके हैं। तो वैसे गाइस सभी को गुड इवनिंग, यहाँ पे स्ट्रीम पे सभी को स्वागत करता हूँ। और यार देखते हैं भाई, चलो गाइस सभी को पहले तो बताया तो कौन कौन है। नागाकुल बॉयज, अरे थैंक, अरे वेलकम ब्रो, वेलकम, अरे अरे श्योर श्योर टाइम होगा तो भाई जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। लेट्स गो टीजे, चलो टीजे की टीम भी यहाँ पे खेल रही है। और भाई जी जी भाई, तो देखते भाई क्या क्या सीन होने वाला है यहाँ पे। चलो 55 बंदे गाइस हम देख सकते हैं, तो काफ़ी जल्दी यहाँ पे भाई बंदे टपाटप फुल होने वाले हैं, तो बिल्कुल देखेंगे गाइस। तो टीम 25 भी रेगुलर टीम ही है और मैं जितना देख सकता हूँ ओके साइबर की स्क्वाड भी यहाँ पे दिख जाएगी। अरे भाई टीजे खीरा, अच्छा टीजे की भी दो टीम जा रही है क्या, माइनिंग स्पोर्ट्स भी है। चलो काफ़ी बढ़िया गाइस, तो वही गाइस स्ट्रीम को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो गाइस जो भी स्ट्रीम में नए नए ज्वाइन हो रहे हैं। और शेयर तो भाई बिल्कुल करना है क्योंकि भाई ज़्यादा से ज़्यादा अगर स्ट्रीम पे आएंगे तो देख के भी मज़ा आएगा। और भाई फुल ऑन भाई भसड़ वाली लॉबी होने वाली है गाइस आज, मतलब गलत ही सीन भाई। चलो 59 बंदे यहाँ पे गाइस हो चुके हैं भाई। See success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. तो चलो गाइस ज़्यादा टाइम नहीं, यहाँ पे हमारा मैच हो जाने वाला है स्टार्ट। और इसी के साथ भाई पहली मैच हम बोल सकते हैं ग्रुप सी का। तो सभी को गाइस फिर से स्वागत है स्ट्रीम पे। और गाइस स्ट्रीम पे जो भी अभी अभी जुड़े गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे गाइस, लेट्स गो। तम वाईटी हेलो ब्रो, वेरी गुड इवनिंग टू यू, वेलकम टू द स्ट्रीम। निंजा भाई प्रेडिक्शन तो कुछ नहीं बोल सकते गाइस, सभी अच्छी अच्छी टीमें, पर देखते हैं मैच के बीचों बीच हम देखेंगे प्रेडिक्शन लगाएंगे गाइस। आप लोग भी प्रेडिक्शन लगाना तो उस हिसाब से।
करेंगे गाइस। ओके इसी के साथ यहाँ पे गाइस मैच स्टार्ट हो चुका है गाइस, काफ़ी बढ़िया भाई। तो मैच यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है बिल्कुल गाइस, इसी के साथ यहाँ पे गाइस मैच हमारा स्टार्ट हो गया है। चलो ग्राफिक्स को थोड़ा हाई करेंगे बिल्कुल HDR पे, तब भाई सही लगेगा देखने में, तब सही लगेगा गाइस बिल्कुल। गाइस मेरा स्क्रीन थोड़ा मतलब वो हो रह गया, कप अप रह गया। सेवन सी की टीम भी आई, ये भी रेगुलर टीम ही है, वेनम की टीम भी देख सकते हैं, माइनी स्पोर्ट भी है सेवन सी की टीम। ओके टीजे टीम यहाँ पे, टीजे रोमियो खेरा RG3 विलन। तो गाइस यार बिल्कुल लाइक एंड शेयर कर दो गाइस, और जो भी नए जुड़ रहे गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके गाइस बेल आइकन को जरूर दबाए डेली अपडेट्स के लिए। और ओपन कस्टम भी गाइस हमारा वीकली होता है, तो भाई आप लोग खेल सकते हो भाई बिल्कुल। इसी के साथ हमारा पहला मैच हो जाएगा स्टार्ट। तो टोटल बंदे की बात करें 63 बंदे और यहाँ पे 16 टीम के साथ यहाँ पे जरूर प्लेन पाथ पे चलेंगे, प्लेन पाथ जो कि शूटिंग रेंज के आगे से मिलिट्री बेस तक चली जाएगी। तो भाई बिल्कुल भाई TDH गुड लक, अरे चलो भाई आई लव यू सेवन सी कुकी, ये चलो भाई तब तो भाई तबाही मचने वाला है, क्योंकि भाई तो अभी बिल्कुल भाई तबाही मचाने वाला है बिल्कुल गाइस। तो भाई अपने आपकी जो सपोर्टेड टीम है गाइस बिल्कुल यार चैट पे लिखो गाइस, मचा दो यार चैट पे, क्या भाई चैट पे मचाने का पब्लिक। TJX अरे बिल्कुल भाई बिल्कुल, शुरू हो चुका ब्रो बिल्कुल। और गाइज स्ट्रीम डिले है इसी की वजह से आप जब भी मेरे से बात करोगे दो मिनट मतलब एक दो मिनट के बाद ही आपका रिप्लाई आपको आ पाएगा, मतलब मैं उसी टाइम दे दूंगा पर आपको डिले इसी की वजह से थोड़ा लेट से आएगा। तो भाई ऐसा मत सोचना कि मैं आपका रिप्लाई नहीं कर रहा, मतलब आ जाएगा आपका, तो डिले है तो उसी की वजह से। तो भाई चलो भाई बिल्कुल टीम रेड की तरफ चलेंगे, यहाँ पे रेड तबाही को देख सकते हैं, फ्लाई वीक होप और सेनपाई भी यहीं पे। तो भाई इनकी टीम यहाँ पे उतर चुकी है, तो इनके साथ मुझे तो लगता है ओके इनके साथ टीजे की टीम, एक फ्लैंक वाली टीम भी, ओके तीन टीजे भी भाई इनके साथ ही है, रोमियो और हंटर को देख पाएंगे बिल्कुल। तो एक अर्ली रोटेशन फाइट हमें यहाँ पे दिख जाएगा। तो काय यहाँ पे उतर चुका है, मेरे हिसाब से एक यहाँ पे फाइट होने वाला है, क्योंकि भाई ओके बाइक लेके यहाँ पे निकल चुका है। तो टीम 16 के बारे में, तो टीम 16 ओके मोदी थर्ड पार्टी ने भाई यहाँ पे दबा दिया है भाई, कहाँ पे मारा है भाई, कहाँ पे फाइट चल रहे हैं। ओके बिल्कुल देखें, तो भाई मोदी थर्ड पार्टी को देख सकते हो भाई, शॉर्ट गन से ही पूरा डाला भाई, PSI स्कार RDX को भाई पूरा ही भाई। तो मोदी जी ने यहाँ पे भाई किल कर दिया है। तो भाई टीम 18 की बात करें तो भाई पहला दो किल जिन्होंने यहाँ पे निकाल लिया है भाई, मतलब क्या ही बोले भाई, मतलब मैच शुरू होते ही भाई यहाँ पे दो किल। ओके आदि यहाँ पे KS के बंदे को डाउन करेंगे, तो भाई काफ़ी सारे हमें फाइट देखने को मिल जाए। KS गॉड आई सेक्सी को यहाँ पे देख सकते भाई, रिवाइवल दिया जा रहा है, क्या हमें यहाँ पे कुछ देखने को मिलेगा। जी हाँ कुछ तो आया था पर उधर ही भाई सीधा डाला, कोई मौका नहीं बिल्कुल जी, क्या ही यहाँ पे कवर दिया गाइस। टीम 5 यहाँ पे मेरे हिसाब से काफ़ी लो HP पे दिख जाएगी आदि, तो क्या आदि यहाँ पे बचा पाएंगे, मेरे को तो नहीं लगता भाई बचा पाएंगे, क्योंकि भाई वैनम की टीम यहाँ पे जी हाँ देने वाले बिल्कुल, टीम वैनम यहाँ पे भाई मचाती हुई। तो दो बंदे को इजीली फिनिश करेंगे टीम वैनम यहाँ पे, अर्ली ही दो निकाल लेंगे, एक बंदे को स्पॉट किया था पर एक बंदा वैनम का डाउन हो चुका है, बिल्कुल कवर देना पड़ेगा नहीं तो दिक्कत होने वाला है यहाँ पे। तो इनका अकेला बंदा हिटलर यहाँ पे भाई मॉली वॉली के साथ आगे बढ़ेंगे, तो ये एक अच्छा स्ट्रेटजी माना जाएगा, मतलब ओके फिर से ग्रेनेड यहाँ पे कर दी जाएगी, क्या यहाँ पे जेरो को डाउन कर पाएंगे। ओके ग्रेनेड थोड़ा आगे जो से चला गया वैसे, इसी के साथ यहाँ पे प्री फायर के साथ वैनम आगे बढ़ेंगे, और इसी के साथ यहाँ पे वैनम का भी भाई साहब गलत ही सीन हो चुका भाई, अकेले बंदे ने यहाँ पे 1v4 भाई साहब हिटलर क्या ही भाई यहाँ पे स्क्वाड वाइप, एक स्क्वाड एलिमिनेट कर दिया भाई, मतलब हिटलर के क्या ही कहने भाई, नाम है काम भी वैसा ही भाई, हिटलर भाई यहाँ पे भाई OP हो जाए भाई, क्या ही खेला भाई, जीत जी भाई।
ऑल राइट हाँ तो ओके पिंग चुंग को भी यहाँ पे भाई थोड़ा सा कनेक्शन बन जाएगा तो भाई यहाँ पे स्पॉट कर दिया गया। ओके दोनों साइड से ग्रेनेड जोर से आ जाएगा, क्या यहाँ पे कनेक्शन बना पाएंगे? ओके तो वैसे कोई कनेक्शन नहीं है तो पीछे बिल्कुल जाना चाहेंगे टीम थ्री के बंदे भी, अभी आमने सामने दिख जाएंगे। और टीममेट की बात करें तो भाई पूरी मतलब चारों के चारों बंदे यहाँ पे दिख जाएंगे बिल्कुल भाई। ओके एक बार चलेंगे रोजो की साइड गैस। ओके यहाँ पे एक बंदा डाउन है। ओ भाई ईएनआर के बंदे भाई दो बंदे डाउन है, मतलब कहाँ फाइट वन का। ओके तो यहाँ पे गाड़ी भाई फ्रीज करके मार दिया गया था बिल्कुल। तो भाई ईएनआर का थोड़ा दिक्कत हो गया, तो ईएनआर का दो बंदा यहाँ पे भाई फिनिश हो चुका है। तो भाई यहाँ पे सजा बिल्कुल मिला, मतलब ओपन पे भाई फीस कर रहे थे भाई, क्या ही बोले भाई। तो दो बंदा ये ना का यहाँ पे खो चुके, मतलब खुद की लापरवाही बोल सकते हैं भाई, क्या ज़रूरत थी भाई, कोई नहीं चलो वैसे चलेंगे टीम रेड की तरफ। टीम रेड यहाँ पे एक किल्स के साथ बिल्कुल दिख जाएगी। और यहाँ पे नॉर्थ ग्रिंड उनकी टीम यहाँ पे तीन ही बंदे आए तो ये लोग यहाँ से निकल जाएंगे बिल्कुल। तो भाई अपने अपने टीम को यहाँ पे सपोर्ट कर दो गाइस, और स्पैम भी करना तो बनता है गाइस। जी हाँ ओके टीम टेन की यहाँ पे बात करी तो गाइस टीम टेन भी बिल्कुल यहाँ पे आराम से लूटेगी सेवर्नी की तरफ बिल्कुल। ओके टीम 25 भी यहाँ पे बिल्कुल सेव है, चारों के चारों बंदे यहाँ पे सेफ दिख जाएंगे हमें, कोई वैसे सिनेरियो वैसे नहीं। पर यहाँ पे हमें एक फाइट की एक ज़रूरत है गाइस, टीम 8 वर्सेस टीम नंबर 3। तो भाई धीरे धीरे यहाँ पे क्लोजिंग की जा रही है, तो क्या हमें पहला डाउन देखने को मिलेगा टीम 8 की तरफ से? तो भाई टीम 3 यहाँ पे मतलब अच्छा यहाँ पे एक मतलब एंगल निकाल चुके बिल्कुल भाई। तो वहाँ पे दो दो के स्प्लिट पे दो बंदे दिख जाएंगे और सामने यहाँ पे दो बंदे, तो भाई यहाँ पे अगर डाउन करते तो थोड़ा दिक्कत होने वाला है। एक ग्रेनेड की ज़रूरत है यहाँ पे, अगर ग्रेनेड सही से कनेक्शन बन जाते तो भाई दो बंदा इजीली यहाँ पे डाउन कर सकता है गाइस। इंक्रीज द बिट्रेट, ऑलराइट ब्रो चलो चलो बिट्रेट को बढ़ा देंगे बिल्कुल बिल्कुल ब्रो। ओके अभी कैसा आ रहा है ब्रो बिट्रेट? ओके जो मैंने बोला था तो करके दिखाया, इसका एक बंदा डाउन, दो बंदे को डाउन किया यहाँ पे। क्रितोस को देखेंगे, क्या क्रितोस को भी डाउन कर पाएंगे? तो शुरू यहाँ पे आगे घुस जाएंगे फ्री फायर के साथ, इसी के साथ यहाँ पे और भाई जी जी भाई तीन बंदे यहाँ पे क्या ही निपटा दिए भाई। जी हाँ तो अकेला बंदा बोल सकते कायरे को यहाँ पे दिख जाएंगे, तो भाई इनके लिए काफ़ी गलत ही सिनेरियो बनता हुआ मेरे हिसाब से, यहाँ पे काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, मतलब अकेला बंदा पुश तो अभी आना बनता है गाइस। तो टीम थ्री भाई यूडी सेवन को भी देख सकते भाई। ओके डब्ल्यू टी भी है, मतलब समझ नहीं आ रहा भाई कौन सी टीम बोले अभी, चलो टीम थ्री बोलेंगे बिल्कुल। तो भाई बिल्कुल यहाँ पे ओपन भी पुश करेगी अकेला बंदा, और यहाँ पे मॉली भी चल जाएगा बिल्कुल। और फिर लाल देखे तो भाई M249 बंदे ने यहाँ पे ले लिया है। ओके उजी यहाँ पे लोड करेंगे बिल्कुल, यहाँ पे नीचे नहीं कूदना चाहिएगा पर ऊंचा कूदा बंदा, नॉक शॉट पर कोई फ़ायदा नहीं गाइस, चार बंदे के बीच मतलब क्या ही कर पाएगा बंदा। चलो कोई बात नहीं, तो ये वाले स्क्वाड भी यहाँ पे फिनिश हो चुकी है। माइंड की तरफ चले तो माइंड यहाँ पे बिल्कुल इजीली लूटे हुए, इनके सामने कोई बंदे नहीं तो बिल्कुल इजीली लूट के आराम से निकल सकती है, मतलब लेट रोटेशन इनका दिख जाएगा। चलो भाई टीजेक्स ओपी मर्सी भाई ओपी आई, ये टीजे को भी दिखाएंगे भाई बिल्कुल। परफेक्ट ब्रो, अरे चलो चलो अभी सही है तो सही है, बिटरेट सही आ रहा था फिर भी पता नहीं चल रहा है ब्रो, मेरा स्ट्रीम थोड़ा वो कर रहा है क्या, मतलब एक सेकंड में अपना उसको बढ़ा देता हूँ, पता नहीं मेरे को वो जैसा आ रहा था ब्रो। मतलब कुछ तो सीन हो रहा है, मतलब एक ब्लरी ब्लरी कुछ आ रहा है क्या ब्रो,
मतलब स्मूथ एक्सट्रीम कर दूँ क्या? स्मूथ एक्सट्रीम सही रहेगा ना, मतलब कुछ ब्लरी ब्लरी सा एक आ रहा है ना गाइस, पता नहीं चल रहा क्या सीन है वैसे, कुछ तो आ रहा है। ओके सेवन सी की बात करें तो भाई सेवन सी कुकी को देख सकते भाई, इनका भी काफ़ी मतलब सपोर्ट चल रहा था तो भाई इनको करके बिल्कुल दिखाना पड़ेगा। सेवन सी की टीम कुकी को देख सकते एस फायर और पोंग्स भी यहीं पे मौजूद हैं भाई, ये नाम सही लगा भाई, मोदी थर्ड पार्टी भाई, क्या ही नाम रखा है भाई बंदे ने, मतलब थर्ड पार्टी बिल्कुल क्या है मोदी ने भाई। तो मैंने स्मूथ एक्सट्रीम ही कर दिया फैनो, लाइक मेरा ये कुछ पता नहीं स्ट्रीम पे कुछ तो गड़बड़ लग रहा था, पता नहीं भाई क्या सीन चल रहा है वैसे। तो गाइस क्या लगता है भाई, आपकी प्रेडिक्शन क्या रही गाइस, कौन सी टीम यहाँ पे पहली चिकन डिनर निकालने वाली है गाइस? यहाँ पे मेरे हिसाब से फाइट एक होने वाली है, तो मेरे हिसाब से फिलहाल इन्होंने किसी को स्पॉट जरूर से किया होगा। ओके टीम 14 यहाँ पे बिल्कुल स्नाइपर के साथ भाई आशीष को देख सकते हैं भाई, आशीष यहाँ पे स्पॉट करने की कोशिश कर रहे हैं, M24 भाई ने निकाल लिया यहाँ पे, तो ये वाले कंपाउंड पे बिल्कुल यहाँ पे बैठे हुए, तो भाई एक फाइट की जरूर हमें ज़रूरत है। जोन भी यहाँ पे बनने वाला है, तो भाई 0 सेकेंड्स पे यहाँ पे जोन टीम 14 ब्रो, टीम 14 भी बिल्कुल दिखाएंगे गाइस, टीम 14 की तरफ चले तो भाई टीम 14 साइबर स्क्वाड की टीम। ओके साइबर स्क्वाड यहाँ पे भाई बिल्कुल सेव है, चारों के चारों बंदे, हाँ गाइस बिल्कुल यस या ब्लिंकिंग ब्लिंकिंग, ओके ओके ब्लिंक हो रहा है ना गाइस, वही तो बता रहा हूँ भाई क्या ब्लिंक हो रहा है पता नहीं चल रहा मुझे, ब्लिंक तो नहीं होना चाहिए था। अभी बताना गाइस, अभी ब्लिंकिंग हो रहा है तो बताना गाइस, थोड़ा मैंने थोड़ा इधर इधर उधर कर दिया था, शायद ब्लिंक ठीक हो जाए मुझे बता देना गाइस। नो प्रॉब्लम कैन सी क्लियर बट ओके ओके माई प्रेडिक्शन इज सेवन सी, सेवन सी कुकी आई ये नॉट ग्रीन। ओके टीम 19 भी बिल्कुल भाई, तीनों के तीनों बंदे सेवे पर, इनको जोन रोटेशन देना पड़ेगा क्योंकि जोन आ चुकी है यहाँ पे। टीम 17 भी भाई यहाँ पे रोटेशन करती हुई बिल्कुल दिख जाएगी, तो धीरे धीरे यहाँ पे जोन के अंदर घुसती हुई हमें नज़र आ जाएगी। वैसे टीम रेड की बात करें तो टीम रेड अभी भी मतलब सेम ही पोजीशन, मतलब वहीं पे उतरे थे, अभी वहीं पे बिल्कुल सुरक्षित है वही पूरी टीम। ओके थोड़ा आगे आ चुके थे टीम रेड, वैसे कोई बात नहीं है। चलो हेलो बिंदंग, हेलो हेलो ब्रो, वेलकम टू द स्ट्रीम नाउ। ओके ओके अरे बिल्कुल गाइस सही है, ओके तो ओके भाई बिल्कुल। टीम 18 की तरफ चले तो भाई इन्होंने ये वाला कंपाउंड बिल्कुल ले लिया है वैसे, तो बिल्कुल यहाँ पे व्हीकल भी अपना बचा लेंगे। तो वैसे सामने की तरफ चले तो ड्रॉप भी इनके सामने आ चुका है, तो ओके माइंड यहाँ पे बिल्कुल बीचों बीच आ चुकी है, तो माइंड स्पोर्ट्स यहाँ पे बिल्कुल ओके ये वाले कंपाउंड बिल्कुल होल्ड करने वाले हैं बिल्कुल गाइस। बीज हंटर की बात करें तो यहाँ पे टीजे की टीम की बात करें तो गाइस बीज हंटर कीरा विलन, तो रोमियो बिल्कुल यहाँ पे इनका फिनिश हो चुका है, तो भाई ये टीजे की स्क्वाड यहाँ पे स्कूल पे मतलब होल्ड करती हुई हमें नज़र आ जाएगी। फिलहाल तो जोन के अंदर है, पर भाई जोन प्रेडिक्शन किसे बताएगा, तो आप बता दो गाइस जोन प्रेडिक्शन कहाँ पे मतलब किस जगह होने वाला है जोन,
तो भाई जोन मतलब जोन के लिए काफ़ी बंदा गाइज, मतलब जोन के खातिर ही गाइज यहाँ पे सीन अलग ही हो जाता है। मतलब जोन अगर आपके पास रहे तो गाइज 70% आपके पास चांसेस रहता है गाइज चिकन निकालने का। मतलब आपके बैक टू बैक आपको कोई जोन दिया तो भाई मज़ा ही आ जाएगा फिर। वो खैर वो कहने की बात है, फिर भी भाई वही है जोन मतलब साथ तो चाहिए गाइस। ऑल राइट ठीक है गाइस। बट नाउ ब्रो नाउ पुट ऑन एक्सडीआर। ओके ठीक है भाई। चलो गाइस अगर आपका वाईफाई है तो भाई बिल्कुल 1080p पे देखो भाई, स्ट्रीम देख के मज़ा आ जाएगा गाइस, बिल्कुल मज़ा आएगा। अच्छा तो यहाँ पे एक फाइट हो गया है तो बिल्कुल टीम 25 का यहाँ पे आशी को डाउन कर आया। तो पीछे की तरफ चले तो टीम 19 बिल्कुल यहाँ पे पुश करने वाली है, तो देखते भाई क्या यहाँ पे पुश करेगी। और इसी के साथ गाड़ी यहाँ पे व्हीकल बीच में नहीं रोकना चाहिए, तो मतलब बगी भाई ऐसा बीच में कौन रोकता है भाई। टीम 10 बिल्कुल बैक टू बैक यहाँ पे स्प्रेस कनेक्ट करते हुए, तो टीम 25 भी यहाँ पे भाई सेव है बिल्कुल, मतलब अपने बंदे को यहाँ पे बचा लिया गया। पर भाई यहाँ पे 2x के साथ देखेंगे कार 90 चलाते हुए भाई यहाँ पे स्नेक को एक कनेक्शन बनता हुआ। टीम 10 पे भी बिल्कुल चलेंगे, तो यहाँ पे ये बंदा M4 के साथ भाई बंदों को गिराने की कोशिश कर रहा है। वैसे देखे तो भाई यूजी को देख लीजिए, तंजायरो यूजी डैड और टायरन भी यहीं पे मौजूद है भाई। टायरन भाई क्या टायरन यहाँ पे। ओके डैड को यहाँ पे एक पटका सा पड़ चुका था, पर बिल्कुल यहाँ पे हील अप कर लेंगे कोई सी नहीं भाई। तीनों टीम के बंदे यहाँ पे भाई स्नाइपर चलाते हुए हमें दिख जाएंगे, तो सोन ओपी थोड़ा आगे बिल्कुल आ जाएगा। वैसे गारो हिल्स प्रेडिक्शन टीजे प्लीज, बिल्कुल टीजे को दिखा दिया। रिवेंज जोन ऑन माइन, अरे भाई चलो गाइस। तो गाइस स्ट्रीम को शेयर नहीं किया तो लाइक शेयर एंड जो भी स्ट्रीम पे नए आए गाइस सब्सक्राइब कर दो गाइस, लेट्स गो यार। और लाइक भी करो यार गाइस, स्ट्रीम को लाइक भी करने का गाइस बिल्कुल। तो नॉर्थ ग्रीन को हम देख सकते हैं यहाँ पे भाई कार 98 के साथ 3x चलाते हुए दिख जाएंगे भाई। बिल्कुल उनको दिख तो नहीं रहा है फिर भी भाई मारने की पूरी कोशिश की जा रही है ग्रीन के द्वारा, मतलब ग्रीन करके ही छोड़ेंगे भाई, बिल्कुल हार नहीं मानने का ब्रे। तो टीम 19 पूरी की तरीके से मतलब उनके बीचों बीच आ चुके, मतलब एकदम सामने आ चुके हैं तीनों बंदे। एक ड्रोन व्यू में हम चले जाएंगे वैसे। ओके इसी के साथ यहाँ पे स्लैम ओपी ने क्या ही ओपी वाला डाउन निकाले, तंजेरो को यहाँ पे डाउन कर दिया। तो तंजेरो थोड़ा आगे है, मतलब थोड़ा मुश्किल हो जाएगा तंजेरो के लिए, शायद से फिनिश भी हो जाएंगे यहाँ पे क्योंकि भाई काफ़ी आगे बंदे यहाँ पे दिख जाएंगे। चलो तो यहाँ पे टीम 10 के लिए एक थोड़ा दिक्कत होता हुआ, तंजेरो को बचाने के लिए ट्राई तो करना तो चाहिए था, पर शायद इनके पास व्हीकल नहीं है। वैसे व्हीकल होता तो फिर भी रिस्की है। चलो तंजायरो को यहाँ पे फिनिश ऑफ कर दिया जाएगा काई के द्वारा। तो नॉर्थ ग्रीन यहाँ पे भाई बैक टू बैक भाई, मतलब पिक दे के रखा है बंदा भाई, मतलब मुंडी दिखा भाई सीधा मारेंगे बिल्कुल भाई। तो भाई टीम 10 मतलब बिल्कुल सैंडविच हो चुके, मतलब सामने आगे साइड से पूरी तरीके से मतलब उनको घेर लिया है भाई। और जोन भी आ चुका है तो जोन के लिए भी निकलना पड़ेगा। तो भाई जोन देख सकते हो भाई बीचों बीच यहाँ पे जोन बनने वाला है। सभी टीम मतलब अभी लगभग सभी टीम गाइस जोन के अंदर ही है वैसे तो। ओके टीम 25 गाइस यहाँ पे जोन के अंदर है, तो भाई इनको कहीं हिलना नहीं पड़ेगा, नेक्स्ट जोन के लिए सिर्फ जाना पड़ेगा भाई, तब तो सही है भाई। चलेंगे माइन की तरफ, तो माइन लॉबस्टर को देखेंगे बिल्कुल। लॉबस्टर यहाँ पे स्नाइप ओके डीएमआर चलाते हुए भाई साहब
तो भाई पीछे भी इनको देख के निकलना पड़ेगा, क्योंकि भाई पता नहीं चलेगा गाइस, मतलब कहीं से भी बंदे आ सकते गाइस, तो हर एक एंगल आपको सही से दिखा के रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे टीम रेड ऑलरेडी वादर सिटी इन्होंने अपना कब्जा बना लिया है। पीछे की तरफ चले तो टीम 17 भी भाई धीरे धीरे क्लोज इन करना चाहिए। ओके ये न्यू ओके नॉर्थ ग्रीन को यहाँ पे गाइस डाउन कर दिया हुए से, तो ग्रीन को देखेंगे बिल्कुल नॉर्थ ग्रीन जोन के बाहर यहाँ पे डाउन हमें दिख जाएंगे। क्या बचा पाएंगे काई और सोनोपी काफ़ी पीछे, तो भाई थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, मतलब काफ़ी इन्होंने फैसला यहाँ पे बना लिया तो फासले की तरफ से। तो के इनके पास बगी है तो भी इजीली रिवाइव कर सकता है काई। चलो नॉर्थ ग्रीन को यहाँ पे रिवाइवल बिल्कुल मिल जाएगा पर इसी के साथ भाई क्या ही भाई गलत सीन होता हुआ भाई के साथ, तो भाई क्या ही स्प्रे पे यहाँ पे डाउन किया गया भाई बंदे को, भाई काफ़ी गलत टीम 19 के लिए ये सबसे गलत सीन होता हुआ भाई, मतलब दोनों बंदे डाउन और जोन का डैमेज भी पड़ रहा है, तो भाई जोन के अंदर यहाँ पे निकलना पड़ेगा। काई को शायद बचा ले पर काफ़ी रिस्की लग रहा है मुझे, नहीं बचा पाएगा बंदा। तो टीम 10 भी जोन का डैमेज यहाँ पे खाती हुई, तो भाई बिल्कुल पिक लेके रखा है यूजी ने, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे निकल जाना चाहिए जोन के लिए भाई, बिल्कुल यहाँ पे फिनिश हो चुका है काई भी। TDH के बंदे को बात करें तो यहाँ पे नर्ड होप और स्नेक को देख पाएंगे बिल्कुल। ओके टीम 3 के बंदे यहाँ पे 4 किल के साथ आगे बढ़ेंगे बिल्कुल गाइस। जीजो स्वाइटी हेलो हेलो यार बिल्कुल बिल्कुल ड्रीमर भाई TDH को भी दिखा दिया मैंने, सभी को गाइस दिखाएंगे बैक टू बैक। टीम रेड बिल्कुल भाई जोन के अंदर हमें दिख जाएगी, तो यहाँ पे इनका फाइट हो रहा है वैसे। टीम साइबर की बात करें तो टीम साइबर भी बिल्कुल यहाँ पे सेव है, तो गाड़ी इन्होंने मतलब एक अच्छा एंगल यहाँ पे निकाल लिया, पर भाई पीछे से भी इनको आ सकता है, तो इसी की तरफ से देखा जाए तो पीछे से TDH की स्क्वाड आती हुई, क्या यहाँ पे स्पॉट कर पाएंगे TDH की स्क्वाड भाई, इनको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होगा कि साइबर की स्क्वाड आगे है गाइज, तो भाई सीधा यहाँ पे मेरे हिसाब से ऐसा जाना सही नहीं था गाइज यहाँ पे, तो बिल्कुल यहाँ पे एक गलत ही सिनेरियो बनता हुआ, मतलब पूरी स्क्वाड TDH की यहाँ पे वाइप्ड हो जाएगी, मतलब एक गाड़ी पे चारों बंदे भाई और सीधा ही गाड़ी भाई मुँह पे रोका बंदों के, मतलब पीछे यहाँ पे देखे तो भाई इस बंदे ने भी ट्राई तो किया था पर भाई किल कंफर्म नहीं कर पाए यहाँ पे, तो भाई फायदा यहाँ पे हो चुका है टीम नंबर 14 का। तो साइबर की स्क्वाड ने भाई पूरी स्क्वाड यहाँ पे भाई निपटा दी गाइस। टीम रेड बिल्कुल यहाँ पे कोई मौका नहीं दे रही, मतलब इतना स्प्रे दे रही भाई बंदों को, मुंडी निकालने का कोई मौका नहीं भाई। तो साइबर स्क्वाड की बात करें तो थोड़ा आगे जोर से चले जाएंगे पर क्या उनको एंगल मिल पाएगा, तो माइन लॉबस्टर यहाँ पे एक बंदे को डाउन करेंगे, तो मोदी थर्ड पार्टी को देख सकते हैं, राइजिंग को देख सकते हैं, तो आगे चले जाएगी माइन का एक बंदा आगे डाउन है, सीधा यहाँ पे पुश करता हुआ, तो भाई बंदे की HP आप देख सकते हो क्या ही लो HP। तो सामने यहाँ पे यूरी मिस्टर डैन को फिनिश कर दिया जाएगा तो जोन के अंदर बिल्कुल आ चुके, तो यहाँ पे भी भाई फाइट हो रहा है। टीम 17 के अकेला बंदा क्यूट बॉय यहाँ पे बचे हैं, तो क्यूट बॉय को यहाँ पे रिवाइवल देना पड़ेगा। सामने से टीम 5 यहाँ पे बुश करती हुई थोड़ी सी दिख जाएगी, तो क्यूट बॉय थोड़ा सा पीछे है, तो इनका दो बंदा यहाँ पे डाउन है भाई, जोन से ही काफ़ी बंदे यहाँ पे फिनिश होते हमें दिख जाएंगे, तो क्या यहाँ पे डाउन कर पाएंगे। तो क्यूट बॉय अभी तक इन्होंने कोई ऐसा डिसीज़न नहीं किया, मतलब इनका बंदा तो भाई बचा पाना मुश्किल हो जाएगा। सामने से टीम 12 भी यहाँ पे आ चुकी है, तो एलियन एक्स को हम देख पाएंगे, तो एक किल से यहाँ पे हो चुका है टीम नंबर 12 का गाइस। तो सामने देखे तो टीम 5 और यहाँ पे गॉड नाइक को भी देख दे, तो गॉड नाइक भी बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। क्यूट बॉय यहाँ पे बिल्कुल टीम रेड यहाँ पे वाटर सिटी पे बिल्कुल यहाँ पे अपना कब्जा जमाए हुए, तो साइबर की तरफ चले तो साइबर की साइबर स्क्वाड की तरफ चले तो कोई इनको
घोस्ट यहाँ पे नॉकडाउन है, तो भाई घोस्ट को यहाँ पे रिवाइवल दिया जा रहा है। 4 किल्स इनका हो चुका है खाते पे। वैसे लॉबस्टर और एक बंदे को डाउन देंगे तो भाई टीम माइन भी फाइट लेते हुए हमें दिख जाएगी बिल्कुल। 7C की बात करें तो 7C का भी एक बंदा फिनिश हो चुका है। भाई गाड़ी आ चुका था यहाँ पे और इसी के साथ एक को ताड़ा गया और आखिरी में भाई गाड़ी यहाँ पे भाई ब्लास्ट होके माइन एरोस को यहाँ पे किल्स कंफर्म कर गए। तो टीम माइन भाई भसड़ करती हुई, 4 किल्स इनका हो चुका है। तो टीम माइन भी यहाँ पे भाई सीधा स्लैम देना चाहेगी, बिल्कुल थोड़ा आगे आ चुकी है टीम माइन। तो 7C पोंग्स को यहाँ पे बचाना नहीं पड़ेगा क्योंकि भाई इनकी जोन के बाहर है, तो भाई बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो चलो ये डीप इन्होंने यहाँ पे कैप्चर कर लिया है। तो भाई हिटलर का ग्रेनेड से भाई 2 बंदे यहाँ पे नॉक हो जाएंगे। तो हिटलर भाई क्या ही ग्रेनेड, 9 किल्स भाई टीम नंबर 5 भाई अलग ही लेवल। लॉबस्टर यहाँ पे मोदी थर्ड पार्टी को नेट से ही फिनिश कर देंगे। टोटल किल्स की बात करें तो भाई टोटल 5 टीम्स 13 प्लेयर अभी भी मौजूद है गाइस। जोन देख सकते हो गाइस, जोन क्या ही बनाए ओपन भी भाई। लॉबस्टर यहाँ पे डाउन है तो लॉबस्टर को रिवाइवल करना पड़ेगा। पैनफ्रो को दिख जाएगा यहाँ पे, रेड फ्लाई यहाँ पे डाउन करेंगे। तो टीम रेड के पास भी एक अच्छा एडवांटेज जरूर से है, 4 किल और जोन के अंदर जाना पड़ेगा बिल्कुल। तो टीम रेड भी जोन के बाहर ही है और हर एक एंगल पे आपको बंदे दिख जाएंगे गाइस। तो एक से एक बंदे डाउन हो रहे, माइन हीरोज को यहाँ पे आप देख जाएंगे। ऐसे सेनपाई को यहाँ पे एंगल लेके, ऐसे सेनपाई की टीम भी यहाँ पे, टीम रेड को भी जोन के अंदर जाना पड़ेगा जो कि हमें थोड़ी दूर 120 मीटर आगे दिख जाएंगे बिल्कुल गाइस। टीम माइन यहाँ पे जोन के अंदर है बिल्कुल, मतलब बिल्कुल भाई टीम इनको जोन निकालना काफ़ी बेहतर आता है। तो इसी के कारण गाइस देख सकते हो जोन पे बिल्कुल आ चुके हैं और बिल्कुल बंदे यहाँ पे स्प्लिट हमें दिख जाएंगे। वैसे तो सामने की बात करें तो क्यूट बॉय अभी भी होल्ड करता हो गाइस। इसने क्या ही पोजीशन, मतलब अपने टीम्स के लिए टॉप 5 पोजीशन यहाँ पे लेके आए क्यूट बॉय भाई। ओके SEG के बंदे यहाँ पे, 7C के बंदे को दिख जाएंगे, एक ही किल्स यहाँ पे तो बाकी से यहाँ पे आगे बढ़ जाएंगे। तो क्यूट बॉय यहाँ पे एक बंदे को डाउन कर देंगे बिल्कुल। तो सीधा बगी यहाँ पे बीचों बीच, मतलब देख सकते हो भाई स्मोक किया और सीधा यहाँ पे बीचों बीच ला चुके। मॉली दिया गया है भाई काफ़ी गलत, एस काफ़ी लो हो चुके और जी के साथ यहाँ पे लॉबस्टर अपना यहाँ पे फिनिश करेंगे बिल्कुल। तो 11 किल, लॉबस्टर आगे बढ़ेंगे, टोटल यहाँ पे भाई 3 बच जाएंगे। क्यूट बॉय भी यहाँ पे फिनिश हो चुका है। तो भाई यहाँ पे पैनफर हो चुके हैं डाउन, मोली से यहाँ पे काफ़ी डैमेज पड़ गया है। क्या बचा पाएंगे पैनफ्रो को, मेरे हिसाब से बचा लेंगे बिल्कुल, पर दूसरा मोली भी यहाँ पे टोक्यो के सामने आ जाएगा और इसी के साथ पैनफर यहाँ पे फिनिश। टीम रेड की बात करें तो टीम रेड का सेंट भाई यहाँ पे डाउन हो चुका है। क्या यहाँ पे कुछ देखना, एरोज यहाँ पे सीधा बगी से घुस चुके हैं बिल्कुल, एरोज यहाँ पे घुस जाएंगे पर यहाँ पे भाई क्या ही डाउन किया गया एरोज के द्वारा। तो फ्लाई यहाँ पे अकेला बच जाएगा, क्या एरोस को स्पॉट कर पाएगा, जी हाँ सामने गन स्विच किया और इसी के साथ यहाँ पे स्क्वाड वाइप दिख जाएगा भाई। क्या ही टीम माइन खेली गाइस, टीम माइन 15 के भाई एंड ऑफ द सर्कल भाई, इन्होंने क्या ही खेल निकाला गाइस। मतलब आप देख सकते हो, मतलब भाई प्रेडिक्शन भी सही था और भाई किल्स भी भाई क्या ही निकाला। तो एरोस यहाँ पे ग्रेनेड जब से देना चाहेंगे तो यहाँ पे 2 ही बंदे बचे हुए, तो 3v2 का दिख जाएगा गाइस। सामने यहाँ पे एरोज आगे बढ़ चुके हैं, लॉबस्टर टोक्यो को पीछे दिख जाएंगे। तो भाई बैक टू बैक ग्रेनेड, क्या कनेक्शन बन पाएगा बिल्कुल। हिटलर काफ़ी लो हो चुके हैं तो भाई जोन भी यहाँ पे आने वाला है। वैसे इसी के साथ यहाँ पे नॉक करने की कोशिश, पर एरोज को जीज ली यहाँ पे डाउन किया, अकेला क्या डाउन करेंगे, जी हाँ दूसरा डाउन किया, तीसरा भी डाउन पर इसी के साथ नॉक किया। टोक्यो भाई यहाँ पे इजीली क्लच कर देंगे भाई, टीम माइन यहाँ पे पहली मैच पे चिकन डिनर कर चुके हैं। टोटल किल की बात करें तो गाइस 10, 15, 16, 17 किल भाई, पहले मैच पे 17 किल का डोमिनेशन भाई काफ़ी सही, मतलब देख सकते हो भाई। टीम ZT की टीम की बात करें तो भाई ZTX की टीम यहाँ पे 9 किल्स H2 पे फिनिश करती हुई, और टीम रेड भाई काफ़ी सही खेली यहाँ पे 5 किल के साथ H3 पे बिल्कुल आ चुकी है।
और फोर की बात करें तो टीम फोर यहाँ पे सेन की टीम, सेन एक्स की टीम बिल्कुल यहाँ पे। किल्स की बात करें तो एक किल्स, और हैज फाइव की बात करें, सेवन सी की प्लेयर्स यहाँ पे एक किल के साथ पहुँच जाएगी। केजेन की टीम यहाँ पे वन किल के साथ, हैज सिक्स। हैज सेवन की बात करें तो साइबर की टीम यहाँ पे चार किल्स, और हैज एट पे यहाँ पे एक किल दो किल के साथ। एनआर की टीम यहाँ पे चार किल करेगी। हैज नाइन, हैज टेन पे आप देख सकते हैं एक किल के साथ टीजे की टीम। अलेवन की बात करें तो एक किल्स, और ट्वेल्व यहाँ पे चार किल्स। थर्टीन पे देखें टीडीएच की टीम, बिल्कुल कोई इनका किल्स वैसे नहीं बना वैसे। फोर्टीन में जेरो, फिफ्टीन, सिक्सटीन पे टीम वेनम ओके दो किल्स के साथ। चलो गाइस, to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my... तो हेलो गाइस, मैं बोल रहा था दूसरी मैच गाइस कुछ ही देर पे आईडी पास आ जाएगी, तो भाई आप स्ट्रीम पे बने रहो, चाय वाय पियो, वापस आ जाओ, कोई सी नहीं है वैसे। तो दूसरी मैच गाइस मिरामर है, तो आप रेडी करो, उसी बीच में स्ट्रीम को पॉज करके रखूँगा, तो गाने को एंजॉय करो, स्ट्रीम पे बने रहो, या फिर पाँच दस मिनट बाद आओ, आपको बिल्कुल दूसरी मैच देखने को मिल जाएगी बिल्कुल गाइस। तो यार ठीक है, अभी स्ट्रीम को पॉज करते हैं, एक टी ब्रेक लेते हैं गाइस, तो वापस आएंगे बिल्कुल दूसरी मैच पे। Flow. Call me offensive even though Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no. Knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't. You are.
used to waiting. Are you? Are you? Would you be waiting there too? I'm used to staying with you. Would you be waiting? Get by, get on up, get by, get by, get on up, get by.
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard. ओके हेलो गाइस, तो चलो अभी तक आईडी पास वैसे नहीं है, तो आईडी पास आ जाएगा. हेलो किंग रॉक, हेलो ब्रो गेंजी ब्रो, वेलकम टू द स्ट्रीम. जी जी ब्रो, आई थिंक गाइज आई डी पास 8 बजे आने वाला है. लाइक वैसे ही लग रहा है मेरे को, 8 बजे आ जाएगा आई डी पास. बस चलो बातें बातें होगी. वैसे तो अभी थोड़ी बातें बातें शायद करेंगे गाइस. आप गाना सुन के बोर हो जा रहे होंगे. बिल्कुल, कितना देर गाना सुनेंगे गाइस. तो हाय हेलो, आपको कुछ डाउट वाउट है तो आप बिल्कुल क्लियर कर सकते हो गाइस. तो अभी आ गया था बस आपके डाउट्स कुछ कुछ क्लियर करने के लिए. तो नेक्स्ट मैच गाइस वही 8 बजे आई थिंक आईडी पास आ जाना चाहिए. कुछ अपडेट नहीं मुझे भी मिला इतना. हेलो हेलो फॉल्टी ब्रो, हेलो वेलकम टू द स्ट्रीम ब्रो. तो गाइस स्ट्रीम डिले है गाइस, हां थोड़ा स्ट्रीम तो डिले हुए थे. ओके ओके ओके, टीडीएम तो एक तो कर सकते.
try one sniper TDM, guys. Sniper TDM happening. Okay, guys, 50 likes complete हो चुके हैं. चलो, guys. पहले मैच पे 50 लाइक हो चुका है, तो क्या हमें आज गाइस 70-80 प्लस लाइक्स मिल जाएगा गाइस? अरे भाई, द फुल ऑन एसडी हैपनिंग और व्हाट, वुड ट्राई M24 गाइस, वॉच आउट, टीम मैच, लेट्स गो. माय हैंड्स आर नॉट रेडी, हां, फिंगर्स लाइक भीजा भीजा गाइस. सो व्हाट इज हाई बाय. Blue team has scored for the first time. I'm so low, guys. Are reloading. Reloading, guys. Reloading. Very low, very low. Oh, pretty low, guys. Beautiful low. Oh, bhai, ud ud ke de rahe hai bande. Oh, maa kasam. Arey maa kasam, guys. मजा आ गया ये वाला शॉट. अरे पूरी भाई आके मार गया है. 100 लाइक प्लीज गाइस. बिल्कुल गाइस, 100 लाइक, 100 लाइक कर दो गाइस. बिग फैन अर्जेस तामंग. हेलो हेलो जेस भाई. हेलो भाई, स्ट्रीम पे स्वागत है ब्रो. ओ गाइस, नेक्स्ट मैच का आईडी पास नहीं है इसलिए बस टाइम. ओके, आईडी पास आ चुका है गाइस. ये टीडीएम के बाद ही बिल्कुल घुस जाएंगे गाइस, बिल्कुल घुस जाएंगे. अरे भाई ओपी, तो एक बार टाइमिंग देखते हैं. टाइमिंग 8:10. ओके, 10 घुस जाएंगे बिल्कुल, 5 मिनट पहले घुस जाएंगे गाइस. तो इस मैच के बाद ही घुस जाएंगे. मजा मार रहे हैं. ओ भाई, अच्छा मार रहे हैं भाई, अच्छा मार रहा है, अच्छा अच्छा मार रहा है भाई, अच्छे मार रहा है. निकल भी तो नहीं रहे. रीलोडिंग, ये वाला शॉट मजा आ गया भाई. द ब्लू टीम इज इन द लीड. ओह, मैंने यहां पे एक गलती कर दी. काफी ओपन टू मैन. अच्छा, सही मार रहे हैं. ओके, स्कोप के साथ मार रहे हैं. किलिंग स्प्री फॉर द रेड टीम. थोड़ा हक दिया, थोड़ा हक दिया है. बिल्कुल स्नाइपर इतना नहीं होता गाइस, फिर खेल रहा हूँ. ओ भाई, ओनली 6 किल्स. एक्सपायर्ड. अरे गलती गलती. Reloading. वे बहुत लो है, बहुत लो है.
करो ये पीछे से बूम दिया रे बूम 32 गाइस मजा है इजी निकाल सकते यार पर हेडशॉट से मार रहे बंदे You're losing the game. The red team is about to win. Half of the match is over, and the red team is in the lead. अरे 39 पहुंच गया एनिमी का रेड टीम विक्ट्री इवन मी आई कैन डू ऑलराइट चलो गाइस टाइम हो चुका है 1 सेकंड क्रैश हो रहा है बार बार पता नहीं कूलर की जरूरत पड़ेगी शायद चलो चलो
स्टार्ट हो जाने। ऑलरेडी यहाँ पे 63 बंदे गाइज आ चुके हैं, हमें यहाँ पे जुड़ चुके हैं। तो गाइज सभी को बोल दो यार, नेक्स्ट मैच यहाँ पे मीरामार जो कि स्टार्ट होने ही वाला है, तो भाई सभी गाइज आ जाओ, ज्वाइन कर लो स्ट्रीम को। और जो भी नई स्ट्रीम शेयर नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल यार स्ट्रीम को शेयर कर दो गाइज, बिल्कुल। ओ गाइस ये टूर्नामेंट चल रहा है, जस तमांग ब्रो आईडी पासवर्ड ब्रो, ये टूर्नामेंट चल रहा है, मतलब तुम्हें कल से मिल जाएगा, कल से मतलब सैटरडे संडे हमारा ये टूर्नामेंट चल रहा है, वैसे कल से मिल जाएगा गाइस, जस तमांग कल से मिल जाएगा ये, और स्ट्रीम भी डिले है गाइस, तो मैं जो बोलूँगा आपको थोड़ा 2 मिनट बाद आपको सुनाई देगा, 2 मिनट्स बाद, तो कल बिल्कुल मिल जाएगा इस कल से, बिल्कुल बूम बम। और इसी के साथ यहाँ पे हो जाएगा मीरामार का मैच बिल्कुल यहाँ पे स्टार्ट। चलो तो भाई सभी को बोल दो गाइस, मैच हो चुका है यहाँ पे स्टार्ट। ओके तो इसी के साथ हमारा हो जाएगा, अरे पिंग इशू आ रहा है गाइस। ओके अभी थोड़ा ठीक हुआ, चलो 70 कुछ आ रहा है पिंग, पता नहीं गाइस। तो प्लेन पाथ की तरफ चले तो भाई मतलब काफ़ी स्ट्रेट रूट हमें देखने को मिल जाएगा, क्रोबरेरिया से होती हुई चुमुचेरा से आगे बिल्कुल लॉस हैगस की तरफ, भाई मीनास डेल विली की तरफ भी बिल्कुल बंदे लूट कर सकते हैं, चुमुचेरा पे अच्छा लूट मिल जाते हैं वहाँ पे, बिल्कुल आप भाई होल्ड कर सकते हो बिल्कुल। तो इसी के साथ टीम 11 यहाँ पे उतर चुकी है जो कि है 7C की टीम गाइस। ओके एक बार इसको दिखा देते हैं, चलो ये वाला अगर बाई चांस हमारा छूट जाए तो इस पे आ जाएगा। चलो वैनम स्पोर्ट्स की तरफ चले तो वैनम टीम यहाँ पे बिल्कुल भाई इनको लूट करते हुए दिख जाएंगे मतलब। और डीजे की टीम अभी बस अभी ही उतरी है फिलहाल के लिए, विलन रोमियो हंटर और कीरा को देख पाएंगे बिल्कुल गाइस, साथ ही यहाँ पे नॉर्थ ग्रीन को देख सकते हैं, नॉर्थ ग्रीन टीम नंबर 19 पे है। तो भाई काफ़ी टीम अभी ही उतर रही है, तो इसी के साथ हिटलर का एक पहला नॉक यहाँ पे निकल गया है बिल्कुल। तो जस गिल को यहाँ पे मेरे हिसाब से शायद से फिनिश डाल ले क्योंकि भाई स्पॉट नहीं हुआ, वैसे स्पॉट हो जाना चाहिए था। ओके गिल यहाँ पे फिनिश हो चुके पहले ही उतरते ही हिटलर को यहाँ पे नॉक कर दिया गया है, तो टीम 5 बिल्कुल यहाँ पे ओके, हिटलर को भी बिल्कुल यहाँ पे कोई मौका नहीं दिया, बिल्कुल नॉक एंड फिनिश डाल दिया गया।
तो क्या यहाँ पे हमें अच्छी एक फाइट देखने को मिल जाएगी? तो सामने ही आउटकास्ट यहाँ पे बिल्कुल आगे, क्या डाउन कर पाएंगे यहाँ पे बिल्कुल? तो बिल्कुल यहाँ पे पायरेट होप को बिल्कुल लो कर दिया था, पर यहाँ पे नॉक नहीं कर पाए। तो सैम यहाँ पे आगे आ जाएंगे, क्या सैम यहाँ पे डाउन कर पाएंगे? जी हाँ बिल्कुल। तो यहाँ पे यूएमबी के साथ सैम आगे बढ़ जाएंगे, सामने ही पीछे चले तो आउटकास्ट भी यहाँ पे मौजूद हो जाएंगे, और सामने चले तो आईडी यहाँ पे एक एंगल मिल जाएगा, मोदी थर्ड पार्टी और रेजिन को यहाँ पे देख पाएंगे। तो उन्होंने यहाँ पे ओके आदि थोड़ा आगे, अगर नॉक होते तो आदि के लिए मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है। तो बिल्कुल आदि यहाँ पे फ्लाइंग कर चुके हैं, क्या आदि एक बंदे को दंग बढ़ाए? जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे आदि काफ़ी क्लोज हमें दिख जाएंगे गाइस। तो गाइस जो भी नहीं आ रहे गाइस बता दो, गाइस स्ट्रीम स्टार्ट हो चुका है दूसरी मैच का, तो भाई बंदे यार ज्वाइन होना चाहिए और सपोर्टर्स भी बिल्कुल आ जाने चाहिए, ऐसा ना हो कि भाई उनका हाथ से मैच छूट जाए, भाई अपने फेवरेट प्लेयर फेवरेट टीम के मैच यहाँ पे छूट जाएगा तो भाई काफ़ी बुरा होने वाला है। तो बिल्कुल टीम एनआर बिल्कुल खामोश बैठी है, टीम फाइव मतलब इधर से उधर यहाँ पे दिख जा रही है, तो सीधा यहाँ पे घुसते हुए नजर आएंगे। इसी के साथ एक बंदे को डाउन किया, पर इसी के समय पे इन्होंने क्या ही प्यारा सा कवर देते हुए तो टीम 18 के बंदे को यहाँ पे डाउन दे दिया। तो भाई सैम यहाँ पे बचाना चाहेंगे, आउटकास्ट को बिल्कुल जीरो एचपी कर दिया और फिनिश भी किया भाई, बिल्कुल नॉक फिनिश वाला सीन दिखता हुआ, और आदि को यहाँ पे डीबीएस का पटका पड़ चुका। तो भाई मोदी ने यहाँ पे आदि को मार दिया है, तो टीम फाइव यहाँ पे अकेले बंदे बच जाएंगे सैम, तो सैम को भी यहाँ पे बच के रहना पड़ेगा फिलहाल। आदि को अभी तक फिनिश नहीं किया है, मतलब एक लालच दे दिया बैठा रखा है बिल्कुल भाई। तो इन्होंने भी यहाँ पे पायरेट होप को फिनिश नहीं किया, तो भाई बिल्कुल हेलो ब्रो साहब, हेलो हेलो। इसी के साथ मोदी थर्ड पार्टी आगे बढ़ जाएंगे टीम एनआर की तरफ से, और यहाँ पे दिख जाएंगे बिल्कुल। तो भाई सैम यहाँ पे क्या इजीली 1v2 क्लच कर पाएंगे, बिल्कुल सामने चले जाएंगे, यहाँ पे डीबीएस है, डीबीएस से बचकर रहना पड़ेगा। डीबीएस का एक पट्टा बिल्कुल पड़ा, दूसरा पट्टा यहाँ पे देते देते बचे, पर समय पे भाई मोदी ने भाई यहाँ पे बिल्कुल 1v2 इजीली करके अपने बंदों को बचा लिया, चार किल इजीली यहाँ पे निकाल लिया है बिल्कुल गाइस। सामने चले तो यहाँ पे टीम नंबर 19 की तरफ देख सकते, टीम 8 सामने काफ़ी क्लोज एमओबी की स्क्वाड, टीम एमओबी क्रेथोस एनाकोंडा पीचुंग और खैरे को भी देख पाएंगे गाइस। हाँ टीम टीजे की तरफ चले तो टीम टीजे बिल्कुल यहाँ पे सेव मतलब सुरक्षित यहाँ पे बैठी हुई है, आराम से लूट वूट करती हुई नज़र आएगी। सामने की तरफ चले तो पीछे एक टीम है जो कि है टीम नंबर 10, काफ़ी पीछे तंजारों की टीम, तो यहाँ पे आराम से लूटी पर इनके जोन भी जाना पड़ेगा, तो व्हीकल इनको सेव करना पड़ेगा। मतलब मिरामार के मैच पे अगर व्हीकल नहीं मिला तो भाई काफ़ी गलत, मतलब आपको पता ही है सबसे लंबा मैच हमारा मिरामार का ही होता है। तो जी हाँ यहाँ पे सामने काफ़ी आगे बढ़ चुके, तो अभी तक यहाँ पे कोई नॉक देखने को हमें नहीं मिला है, तो फिलहाल हम चलेंगे बिल्कुल एक ड्रोन ही व्यू पे फिलहाल। तो भाई साहब मटन एक्स चावल भाई क्या क्या नाम है भाई बंदों का, मतलब भाई अलग ही लेवल। PSI Scar RDX Sohel Papa OP PSI। तो टीम 15 भी बिल्कुल अभी तक कोई नुकसान नहीं, बिल्कुल सेफ बैठी है। तो गाइस जोन देखते हैं भाई जोन कहाँ बनने वाला है, पहला जोन यहाँ पे जो कि निकल चुका है। तो टीम सैन की बात करें तो कि कायर यहाँ पे 4H कायर को नॉक कर देंगे, नॉक डाउन कर दिया गया, वैसे कहाँ पे डाउन किया वैसे बिल्कुल एक बार देखा जाएगा।
ओके काय यहाँ पे डाउन है तो भाई बिल्कुल काय को बचाना पड़ेगा। एपिक क्या आगे जा जाएंगे। ओके रिवाइव हो चुके बंदा। तो गाइस अपने भाई स्पैम करो यार आपके फेवरेट टीम को बिल्कुल स्पैम करो गाइस। जो भी आपकी टीम है उसे स्पैम करना बनता है। उसी के साथ सोन ओपी ने किया ही क्रिटोस को यहाँ पे भाई पटका दिया भाई बिल्कुल बैरल का मतलब बैरल भाई बैरल वर्सेस विन 98 भाई। तो भाई विन 98 को बिल्कुल यहाँ पे पटका दे दिया गया तो रिवाइवल दिया जाएगा। तो अभी कोई रिस्क नहीं लेना चाहेंगे क्योंकि भाई पहले ही फाइट पर कोई नुकसान नहीं चाहते दोनों टीम। इसी की वजह से थोड़ा लॉन्ग रेंज फाइट लिया जा रहा है गाइस। तो टीम 15 की बात करें तो मतलब दो टीम के बीचों बीच हमें दिख जाएगी और टीम रेड भी देख सकते हैं। टीम रेड भी यहीं पे मौजूद है टीम रेड गाइस। तो पीछे थोड़ी से है टीम 15 मतलब इन्होंने एक एंगल यहाँ पे पूरी तरीके से मतलब ये कंपाउंड्स कैप्चर कर लिया है तो गाड़ी से मतन एक चावल को देख पाएंगे। ओके टीम रेड यहाँ पे बिल्कुल निकल चुकी है जोन के लिए। थोड़ा रोटेशन डालती हुई दिख जाएगी बिल्कुल पर स्प्रेज भी आता हुआ पर कोई दिक्कत नहीं बिल्कुल काफ़ी दूर चले गए। वैसे तंजेरों को भी देख पाएंगे यहाँ पे। सेवन सी की बात करें तो सेवन सी की प्लेयर अभी तक फिलहाल इनका कोई वैसे फाइट नहीं हुआ है तो बिल्कुल अभी तक सेव ही बोल सकते गाइस। ल्यूमिस सेंटिनल्स ओके स्लॉट नंबर 17 पे है सेंटिनल्स की टीम। तो ये बिल्कुल एक बार चलेंगे टीम सेंटिनल्स के साथ। ओके सेंटिनल्स के बंदे यहाँ पे बिल्कुल भाई सेफ बैठे हैं तो भाई इनके लिए भाई ओपी हो जाए भाई। क्या टीम सेंटिनल आज ये दूसरी मैच एक अच्छा मैच निकाल पाएगी क्या इनका चिकन डिनर हो पाएगा। टीम सेंटिनल्स की टीम बिल्कुल बात करेंगे ल्यूमिस तो इनके भी सपोर्टर्स बिल्कुल आए तो यहाँ पे गॉड निका को देख सकते 77K क्यूट बॉय। ओके क्यूट बॉय हाँ ये भी टॉप। ओके एरवेंगल के मैच पे ये क्यूट बॉय मुझे दिखा था लास्ट बंदा बच गया था ये टॉप 4 या 5 तक तो बिल्कुल आ गया था मुझे याद है। तो भाई बिल्कुल टीम्स सेंटिमेंट्स भी बिल्कुल गाइस सेंटिनल्स की टीम अगर ये वाले मैच पे अच्छा पोजीशन निकालती है तो भाई बिल्कुल क्वालिफाई करेगी नेक्स्ट राउंड के लिए। ओके वैसे सर्कल यहाँ पे बन चुका है तो टीम माइन यहाँ पे। ओके इनका 4 किल पहले ही राउंड पे 4 किल भाई बिल्कुल मतलब काफ़ी सही मतलब सही भाई काफ़ी सही बात है मतलब पहले ही रोटेशन पे 4 किल निकालना तो सही है। तो गाइज वही बात है जो आपकी टीम से बिल्कुल सपोर्ट करो गाइस स्पैम कर दो चैट पे। ब्रो फैनो आप स्ट्रीम पे हो या फिर क्रिकेट देख रहे हो ब्रो। इंडिया पाकिस्तान तो चल रहा है सही है। टीम साइबर अरे बिल्कुल टीम साइबर को भी दिखाएंगे। टीम साइबर कौन सी स्लॉट पे थी वैसे साइबर नहीं दिख रही। ओके यहाँ पे है साइबर स्कॉट। तो साइबर घोस्ट यहाँ पे बिल्कुल डाउन हो गए और क्या फिनिश ऑफ कर पाएंगे साइबर स्कॉट को। साइबर स्कॉट थोड़ा पीछे दिख जाएंगे और इसी के साथ साइबर स्कॉट को यहाँ पे फिनिश कर दिया जाएगा। तो सॉरी साइबर घोस्ट नॉट स्कॉट सॉरी गाइस साइबर घोस्ट यहाँ फिनिश हो चुका है। आशीष को देखेंगे आशीष यहाँ पे स्नाइपर के साथ बिल्कुल
तो सामने है टीम रेड, तो इनका आमना सामना हो गया साइबर वर्सेस रेड। तो भाई पहले इन्होंने गलती की थी, तो अभी बिल्कुल गलती को नहीं दोहराना चाहिए, बिल्कुल अच्छा एंगल निकालना चाहिए। तो टीम रेड की तरफ एक अच्छा एंगल जरूर से मिल जाएगा, मतलब तबाही जो भी के साथ भाई मारे जा रहे पर फिलहाल कोई वैसा नहीं। ओके रेड वीके को देख सकते हो, रेड वीके यहाँ पे, ओ भाई ये क्या बात है, काफी ओपन है यहाँ पे, बगी को यहाँ पे फोड़ने की कोशिश की जा रही है वैसे। ओके तो टीम रेड बिल्कुल मतलब बगी को यहाँ पे फोड़ चुकी है। तो भाई पाकिस्तान 2 विकेट, इंडिया जीतेगा। अरे भाई बिल्कुल इंडिया जीतना चाहिए गाइस, मैं भी देखूंगा गाइस ये स्ट्रीम खत्म होने के बाद। बिल्कुल गाइस पाकिस्तान के भाई इस बार भी टीवी टूटने वाला है गाइस टीवी टूटने वाला है गाइस पाकिस्तान में। चलो दूसरे फाइट पे भी चलेंगे गाइस, और कहाँ पे तबाही वाली फाइट मचने वाली है। ओके टीम माइंड के साथ एक फाइट हमें देखने को मिल जाएगी, सामने देखिए तो भाई यहाँ पे एमओबी की बिल्कुल भाई एना कोंडा नाम है भाई, कोने पे नहीं रहने का ब्रो ओके इसी के साथ लॉबस्टर यहाँ पे बगी लेके बिल्कुल निकलना चाहेंगे, क्या निकल पाएंगे। बिल्कुल लॉबस्टर ने अच्छा एक एंगल यहाँ पे निकाला, पर भाई बच के रहना पड़ेगा क्योंकि भाई यहाँ पे बंदे हैं, अगर यहाँ पे स्पॉट करते तो भाई दिक्कत होनी है। तो एनाकोंडा पर बंदा पता नहीं क्या कर रहा है, बिल्कुल यहाँ पे टेक डाउन कर सकता था लॉबस्टर को। तो भाई बिल्कुल मौका है यहाँ पे, भाई टीम माइंड बिल्कुल सामने आ चुकी है। तो टीम माइंड की तरफ लॉबस्टर हीरोस और यहाँ पे टोक्यो भी देख सकते, पैंथर भी है। नेक्स्ट मैच प्ले और नॉट ब्रो, देखो दिस इज टीम एनरा के पास चलेंगे। बिल्कुल टीम एनरा का यहाँ पे 4 किल हो चुका है वैसे, सामने ड्रॉप भी है तो बिल्कुल ड्रॉप भी लूटना चाहेंगे। और यहाँ पे टीम माइन का अभी भी बिल्कुल फाइट हो रहा है टीम एमओबी के साथ। भाई ये मैच के बाद मैं स्ट्रीम ऑफ ही करने वाला हूँ वैसे, क्योंकि भाई स्ट्रीम डिले है। अगर नॉर्मल मैच स्ट्रीम करेंगे तो देखेंगे गाइस आफ्टर दिस मैच, खाना वाना खा के फिर ट्राई करेंगे अगर होता है तो, इतना श्योर नहीं है गाइस। क्यूट बॉय यहाँ पे आ चुके हैं सेंटिनेंस की टीम। तो 7C यहाँ पे एक बंदा उनका गिर के नॉक हो चुका है। तो भाई पोंग्स के पास चलेंगे, पोंग्स यहाँ पे माइन हीरोज ने यहाँ पे भाई एमओबी के पहला बंदा एक नॉक निकाला है, तो बिल्कुल चलेंगे माइन। पी चोंग यहाँ पे डाउन है तो पी चोंग को यहाँ पे बचाना पड़ेगा। तो टीम माइन यहाँ पे भाई बैक टू बैक स्प्रेस देती हुई, क्या भारी पड़ेगी। बिल्कुल टीम माइन यहाँ पे भाई उड़ते कूद के भाई बिल्कुल आ चुकी है, ग्रेनेड किया जाएगा तो एमओबी के लिए थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, क्या पैंथर यहाँ पे डाउन कर पाएंगे। तो बिल्कुल पैंथर का नेट, एक बंदा डाउन, दो बंदा डाउन भाई साहब, पैंथर का नेट बोल सकते भाई, बिल्कुल तीनों को डाउन किया। इसी के साथ बिल्कुल एमओबी पे भारी पड़ चुके, फिर से यहाँ पे फिनिश ऑफ करेंगे। तो टीम माइन बिल्कुल मचा चुके भाई। तो एमओबी का एनाकोंडा जो कि अकेला लास्ट बंदा बोल सकते गाइस,
तो भाई मेरे हिसाब से शायद इसको भी स्पॉट कर लिया होगा। तो भाई बिल्कुल एरर सामने आ चुकी है, तो पीछे से कवर भी आ जाएगा, सामने बंदा स्पॉट कर लिया गया और इसी के साथ पूरी की पूरी स्क्वाड यहाँ पे वाइप हो जाएगी बिल्कुल गाइस। तो यहाँ पे टोटल 8 किल टीम माइन का, और सर्कल के अंदर भी चलेंगे इस कहाँ पे और भी फाइट्स हो रहे हैं। तो यहाँ पे एपिक को डाउन कर दिया गया है बिल्कुल, तो एपिक को क्या बचा पाएंगे मेरे हिसाब से थोड़ा दिक्कत हो रहा है। काई यहाँ पे बिल्कुल लो हो चुके, तो सामने है टीम सेंटिनल्स की टीम। तो क्या सेंटिनल्स की टीम यहाँ पे डाउन, क्यूट बॉय सामने से आगे जाएंगे बिल्कुल, क्या डाउन कर पाएंगे। सोन ओपी को बिल्कुल स्पॉट कर दिया गया, थोड़ा चौक पर बिल्कुल रिकवर यहाँ पे करते हुए बिल्कुल डाउन कर दिया गया। तो भाई यहाँ पे डाउन और नॉक फिनिश सीधा मिल जाएगा बिल्कुल। और यहाँ पे काई ने एक बंदे को डाउन किया, तो वहाँ पे भी एक टीम का फिनिश ऑफ हो जाएगा। तो भाई मचाती भी बिल्कुल नजर आएगी। तो ग्रीन भी यहाँ पे डाउन, तो टीम 19 के लिए काफ़ी दिक्कत होता हुआ। तो टीम काई को देख सकते, काई की एचपी भाई मतलब बिल्कुल जीरो एचपी, तो भाई के पास एचपी भी नहीं, तो बिल्कुल यहाँ पे ओके इनका एक बंदा बिल्कुल फिनिश हुआ है, पर रिवाइवल भी हो जाएगा, एक बंदा डाउन है। ओके ग्रेनेड जोर से चला गया, क्या ग्रेनेड यहाँ पे डाउन कर पाएगा काई को। तो भाई बैक टू बैक यहाँ पे ग्रेनेड्स आ रहे हैं, और यहाँ पे एक बंदा सीधा पुश करते हुए नजर आ जाएगा, ग्रेनेड निकाला, पर ये दिक्कत हो जाएगा इनके लिए बिल्कुल। मेरे हिसाब से सीधा पुश देना चाहिए था, तो इसी का फायदा यहाँ पे ले लिया काई ने। तो दो बंदा यहाँ पे काई ने बिल्कुल भाई नॉक टेन फिनिश डाल दिया, तो सामने दो ही बंदे यहाँ पे बच जाएंगे टीम 17 की तरफ से। भाई यहाँ पे बैक टू बैक नेट जा रहा है, तो क्या यहाँ पे क्यूट बॉय यहाँ पे स्पॉट कर पाएंगे। एक मोली भी जाएगा, क्या मोली यहाँ पे कनेक्शन बन पाएगा। जी हाँ सामने मोली गया, पर बंदे को यहाँ पे नहीं लगा, सामने से बंदा आगे पुश करता हुआ, क्या डाउन करेगा भाई, फायर देके बंदा नीचे गिर चुका है। तो काई को थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, इसी का फायदा मिलेगा, पर इजीली डाउन किया। और इसी के साथ भाई बंदे की एचपी देख सकती हो भाई, काई 1v4 भाई, टीम 19 का ये बंदा भाई अलग ही लेवल भाई, जॉर्ड लेवल, मतलब क्या ही निकाला भाई इसने, मतलब अलग ही भाई। आज दूसरी बार मैं 1v4 का देख रहा हूँ। TDS का भी एक बंदा डाउन है, होप यहाँ पे डाउन है। तो असी नर्ड और SMK को देख सकते, स्नैक नॉट SMK, चलो। तो सामने यहाँ पे टीम जी डेथ को देख सकते हो, ओके होप को यहाँ पे बिल्कुल फिनिश कर दिया जाएगा। ओके सॉरी गाइस, थोड़ा मेरा कुछ चैट चल रहा था। तो चलो चलेंगे टीम 10 की तरफ। तो टीम 10 पे यहाँ पे टीम माइंड बिल्कुल यहाँ पे आ चुकी है भाई, अचानक से टीम माइंड भाई मतलब दिख जाए बिल्कुल सामने की तरफ। दो बंदा यहाँ पे डाउन हो चुका है, टेक डाउन कर दिया गया है, तो बिल्कुल एक ही स्प्रे पे फिनिश ऑफ कर देंगे। पैन फर्स्ट हो 10 के लिए यहाँ पे हो चुका है, बिल्कुल मौका नहीं छोड़ने वाली। तंजेरो को यहाँ पे स्पॉट कर लिया गया है बिल्कुल। तो यहाँ पे बैक टू बैक स्प्रेज हम देख सकते हैं गाइस। तो क्या टीम माइंड को यहाँ पे डाउन कर पाएंगे। तो यू
यूजी को भी काफ़ी यहाँ पे डैमेजेस पड़ता हुआ सामने की तरफ। तो ये नया का बंदा पायरेट्स एक बंदे को यहाँ पे डाउन कर देंगे। तो टीम टीडीएच का दो बंदा फिनिश हो जाएगा। स्नैक और असई ओके असई ओके तो जोन काफ़ी छोटा बन चुका है गाइस। तो यहाँ पे चले तो सेवन सी के एक बंदा डाउन है, एक्सपोंग से यहाँ पे डाउन है। पीछे की तरफ चले तो भाई नेट भी आ रहा है, मोली भी आने वाला है बिल्कुल। तो सेवन सी को भी सामने की तरफ आ चुके हैं। पीछे है टीम नंबर थ्री और सामने देखे तो टीम 15 भाई। तो मोदी थर्ड पार्टी को यहाँ पे देख पाएंगे। माइन हीरोज यहाँ पे तान ओड़े और एक बंदे को डाउन किया। तो आखिरी बंदा यूज ही यहाँ पे बच जाएगा। तो बिल्कुल भाई टीम माइन भाई घुस घुस के मार रही है भाई, मतलब किसी को बख्श नहीं रही है भाई। टीम माइन भाई अलग ही फायर पे हमें दिख रही है। तंजायरो को भी यहाँ पे भाई पेन से फिनिश कर दिया जाएगा लॉबस्टर के द्वारा। बिल्कुल पीछे से भाई यार टीम टीडीएच ने ओडीसी के साथ पूरी की पूरी स्क्वाड यहाँ पे वाइप हो जाएगी भाई। टीम माइन अलग ही लेवल पे खेल लिया, टोटल 13 किल्स यहाँ पे कर दिया है भाई साहब, मतलब अलग ही लेवल पे भाई टीम माइन। यूजी यहाँ पे अकेला बंदा हम देख पाएंगे बिल्कुल। तो यहाँ पे बिल्कुल इनको खोजा जा रहा है बिल्कुल बिना कोई फुटस्टेप के साथ यहाँ पे दिख जाएंगे। तो लॉबस्टर को यहाँ पे स्पॉट किया था पर थोड़ी गलती यहाँ पे हो चुकी है, तो इसी का भाई भुगा था। टोक्यो यहाँ पे सीधा आगे घुस जाएंगे और उसी को काफ़ी लो भीड़ इसी के साथ भाई ये बंदा फिनिश। टोटल 14 किलो हो चुका है टीम माइन भाई, भसड़ मचा दिया भाई टीम माइन ने यहाँ पे। साइबर की बात करें तो टीम साइबर यहाँ पे दो बंदे यहाँ पे दिख जाएंगे बिल्कुल, दो ही बंदे हैं बिल्कुल। और जोन की बात करें तो जोन काफ़ी आगे, तो जोन के लिए निकलना पड़ेगा गाइस सभी टीम्स को। टोटल 9 टीम्स अभी भी मौजूद है गाइस। तो काई अकेला बंदा यहाँ पे बच जाएगा जो बंदा मतलब 1v4 मतलब क्या ही निकाला था इसने। तो टीम रेड का थोड़ा दिक्कत हो चुकी है, टीम रेड के दोनों यहाँ पे डाउन है। सामने बंदा पुश करता हुआ दिख जाएगा PSI की स्क्वाड पापा ओपी, या पापा ओपी यहाँ पे आगे आ जाएंगे। रेड ने यहाँ पे इजिली टेक डाउन किया था पर यहाँ पे एंड समय पे भाई साहिल सोहेल नॉट साहिल ओके सोहेल यहाँ पे बचा लेंगे बिल्कुल 4 किल के साथ। टीम वैनम बिल्कुल अभी फाइट वैसे नहीं ले रही, इनको भी पोजीशन की काफ़ी ज़रूरत है, मतलब पहला मैच इनका काफ़ी ख़राब गया वैसे, तो ये मैच बिल्कुल सही जाना चाहिए। चलो टोटल टॉप 8 टीम समय दिख जाएगी। ओवरऑल की बात करें तो यहाँ पे चलो टीम एनआर ओके भाई खुद ही पे ही भाई मौली कर दिया, ये क्या था भाई। राइजन ने भाई खुद के मुंह पे खुद ही कुल्हाड़ी मारा यहाँ पे। तो काई हमें दिख जाएंगे बिल्कुल लेजेंडरी प्लेयर हम बोल सकते हैं। तो सामने है टीम माइन, तो फिर से इनको करना पड़ेगा 1v4 नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। और इसी के साथ बिल्कुल 0 HP पे बंदा, अभी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा काई के लिए। और इसी के साथ फिनिश टोकियो का ये नेट। तो भाई टीम माइन भाई बसर मतलब स्क्रीम भाई टूर्नामेंट भाई मतलब क्लासिक की तरह भाई खेल रही है भाई, मतलब अलग ही लेवल। तो 7-6 कुकी भी यहाँ पे हो जाएंगे डाउन गर्म के लिए। तो कुकी बिल्कुल जोन के बाहर ही डैमेज खाते हुए अंदर आएंगे पर बच पाना मुश्किल। इसी के साथ कुकी हो जाएंगे फिनिश। टीम थ्री की तरफ चले तो यहाँ पे एक ही किल सामने टीम माइन की तरफ चले तो भाई टोक्यो को यहाँ पे डाउन किया था पर यहाँ पे हीलिंग मिल चुका है वैसे। तो जोन काफ़ी छोटा हो चुका है तो जोन के अंदर भी जाना पड़ेगा। यहाँ पे माइन को आने के लिए थोड़ा दिक्कत हो जाएगा बिल्कुल। टीम थ्री बिल्कुल जोन के अंदर आने नहीं देने वाली पर भी भाई किस्मत की बात है वैसे। माइन पैनफर यहाँ पे वैनम को डाउन करेंगे तो वैनम की टीम को भी यहाँ पे डाउन कर दिया गया है। सामने है टीम थ्री और सोहेल यहाँ पे अकेले दिख जाएंगे। सोहेल भी आगे आ चुके पर सोहेल भाई को बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होगा भाई बंदे आगे इतने सारे बंदे हैं कि मतलब
एक ग्रेनेड जोर से जाएगा सोहेल भाई का, क्या कनेक्शन बन पाएगा सोहेल भाई का? ग्रेनेड फिलहाल कोई कनेक्शन नहीं, मतलब माइंड बन 19 किल भाई, मतलब क्या ही खेल रहे भाई, मतलब पूरा ही लोबी हिला के रख दिया टीम माइंड ने गाइस यहाँ पे। टोटल 20 किल भाई, मतलब कुछ भी भाई। तो ड्रोन व्यू पे जरूर जाएंगे, 12 बंदे चार टीम गाइस, तो जोन सर्कल आप देख ही सकते हो भाई, ड्रोन व्यू पे ही देखने मजा आएगा। तो ईरोज नादर डाउन, और इसी के साथ टीम माइंड बिल्कुल बीचों बीच घुस चुकी है, टीम वैनम सामने है। तो एरोज यहाँ पे आर टी जी पी आगे बंदे को डाउन करेंगे, सामने पैनफर यहाँ पे हो चुके डाउन वैनम के हाथ से, ओके लॉबस्टर भी यहाँ पे हो चुके डाउन। तो इसी के साथ टीम थ्री के बंदे की बात करें तो अकेला बंदा हमें दिख जाएंगे, टॉप थ्री टीम यहाँ पे देख सकते, टीम वैनम यहाँ पे टॉप थ्री पे पोजीशन बना लिया है, चारों के चारों बंदे अलाइव है, टोटल छः बंदे यहाँ पे दिख जाएंगे। तो टीम माइंड की तरफ चले तो मतलब टीम माइंड का चार तीनों बंदे यहाँ पे फिनिश, 22 फिनिशेस इन्होंने निकाल लिया है, और इसी के साथ अकेला यहाँ पे बचा हुआ है, क्या दूसरा चिकन हमें देखने को मिल जाएगा टीम माइंड का। तो इसी के साथ यहाँ पे एस पी एस बोरो ने यहाँ पे एक बंदे को डाउन फिनिश किया मौके पर यहाँ पे भाई, तो इसी का फ़ायदा लेती हुई टीम वैनम। तो मिरामार के मैच पे इन्होंने चिकन निकाल लिया, तो भाई इन्होंने भी दिखा दिया भाई पहला मैच खराब गया तो क्या हुआ भाई, दूसरे मैच में बिल्कुल निकालेंगे। तो इसी के तरीके से दूसरे मैच यहाँ पे चिकन डिनर निकाल दिया भाई ओपी भाई टीम वैनम के लिए। तो बिल्कुल यहाँ पे 5 किल के साथ चिकन डिनर हो चुका है टीम माइंड भाई, 22 भाई 22 किल्स के साथ भाई, हैश टू एस पी एस की टीम यहाँ पे 2 किल्स। और टीम 4 की बात करें तो भाई बिल्कुल साइबर स्क्वाड हैच 4 पे इन्होंने पोजीशन बना लिया है बिल्कुल क्वालिफाई के तरफ बैठते हुए। और टीम पी एस आई की टीम यहाँ पे हैच 5 पे 5 फिनिशेस, 6 पे चले तो 7C के 1 ही फिनिशेस के साथ 6 पोजीशन इन्होंने बनाए। ई एन आर की टीम 7 पोजीशन पे आई है बिल्कुल यहाँ पे 9 किल्स के साथ। और 8P की बात करें तो यहाँ पे ये टीम ने फिलहाल 4 ही किल्स बनाए हैं, काई ने वो भी। रेड की बात करें तो रेड यहाँ पे 3 फिनिशेस के साथ टॉप 9, 10 पे यहाँ पे 2 किल्स, 11 पे बिल्कुल कोई फिनिशेस नहीं है टीडीएस के पास, 12 पे देखिए तो भाई टीजे के इन्हों का भी मैच थोड़ा ख़राब गया, कोई फिनिशेस नहीं। 13 पे सैन की टीम जो कि 3 किल के साथ, 14 पे देखे तो एम ओ बी 0 किल्स, 15 1 किल, 16 पे यहाँ पे 0 किल्स। चलो भाई काफ़ी अच्छा मैच गया वैसे तो, चलो गाइस सभी को गुड नाइट। वैसे स्ट्रीम यहीं पे गाइस फिनिश हो जाएगा, तो फिर मिलेंगे गाइस नेक्स्ट जो भी रहेगा इसके बाद क्वालिफाइंग राउंड पे फिर मिलेंगे गाइस। तो आज का यार दूसरा ग्रुप भाई दूसरे कोई बंदा करेगा, मैं दूसरा देखते हैं, अगर कुछ होता तो भाई आ भी सकता हूँ, पता नहीं, फिर भी टाइमिंग नहीं हो पाएगा इस और 2 मैच थोड़ा मुश्किल हो जाएगा वैसे। चलो भाई संजय छेत्री ठीक है भाई गाइस, तो सबको गुड नाइट। जी जी वैनम नुंगायरे नुंगायरे वैनम गाइस, क्या ही खेला भाई। Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.